जय हिंद सभी साथियों को, स्वागत है आपका कैरियर विद अरुण में। मैं हूं अरुण पवार। तो जुड़ जाइए सभी भाई बहन। कैसे हैं और बेटा आपकी तैयारी कैसी चल रही है? एकदम मस्त चल रही होगी, जबरदस्त चल रही होगी और अपनी तैयारी को लेकर सीरियस होंगे। ठीक है, तो जैसा आपको हमने बताया था भैया रिजल्ट के बारे में कि रिजल्ट आपका जब आ रहा है तो बेटा उसी डेट को आपका रिजल्ट जारी हुआ या नहीं हुआ। 15 तक मैंने बोला कि सर जी 15 तक आपका रिजल्ट जारी हो जाएगा, तो बेटा ऐसा ही हुआ कि 15 तक आपका रिजल्ट जारी हो चुका था। ठीक है, तो बेटा मैं आज बात करूंगा सीआरपीएफ एसएम 2023 की टाइपिंग डेट कब है सर जी, एडमिट कार्ड कब आएंगे। हो जाओ तैयार। क्या सर जी ये जो आपने अभी तक हमें जानकारी दी है, क्या सर जी अब जो आगे होने वाला है कि सर जी हमारी टाइपिंग डेट क्या है, हमारा नंबर भी आ चुका है सर जी, हम इस वैकेंसी को हाथ से नहीं जाने देंगे। मैंने आपसे बताया था कि भैया बहुत जल्दी आपका रिजल्ट आ जाएगा। देखिए उसी समय और वही डेट 15 तारीख 12 से मैंने 15 बताया था आपसे, उसी डेट को आपका रिजल्ट भी जारी हो गया था। तो बेटा उससे पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो बेटा चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि हमारा नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। ठीक है बेटा, चलिए। और कमेंट में जय हिंद जरूर लिख दिया कर रहे हैं बेटा। ठीक है, चलिए बात कर लेता हूं बेटा जी। ध्यान रखें, सीआरपीएफ किसकी बेटा, सीआरपीएफ एचसीएम की। ठीक है, 2023 लाड लो। ध्यान रखना, देखिए टाइपिंग सभी बच्चे अपने घर पे या किसी सेंटर पर कर रहे होंगे, अपनी टाइपिंग स्ट्रांग होगी और बेटा अपनी तैयारी में तो अब कोई कसर छोड़ी नहीं होगी, उम्मीद करता हूं। तो बेटा ध्यान से बता दूं आपको, ध्यान से सुनना कि सर जी एडमिट कार्ड का बताइए सर जी, एडमिट कार्ड कब तक आ जाएंगे। ठीक है बेटा, एडमिट कार्ड की अगर बात करें तो बेटा कब तक आएंगे, पहली बात होगी ये। सर जी टाइपिंग डेट क्या रहने वाली है हमारी। ठीक है बेटा, टाइपिंग डेट क्या रहेगी। ठीक है जी, क्या सर जी एक ही दिन टाइपिंग करवा लेंगे सभी बच्चों की या एक दो दिन हमारी टाइपिंग चलेगी? तो इस पर मैं आज आपको बताने वाला हूं। देखिए एडमिट कार्ड की अगर बात करें तो बेटा आपके जो एडमिट कार्ड हैं वो 27-28 में आ जाएंगे बेटा, 27 या 28, 29 भी हो सकती है, 27-28 ये 3 डेट हैं आपकी। इन डेटों को आपका एडमिट कार्ड जारी हो जाएगा। ठीक है, 27, 28, 29 तक आपके एडमिट कार्ड जारी हो जाएंगे। अब कुछ बच्चे ये सोच रहे होंगे जी रिजल्ट इतनी टाइम में लगा है तो ये एडमिट कार्ड इतनी जल्दी तो आने वाली नहीं, अभी आराम से हम फुर्सत के साथ तैयारी करेंगे। और जी जब तक ये 6-7 महीने नहीं हो जाते, जब तक 6-7 महीने में तो ज्वाइनिंग हो रही है बेटा इनकी। ठीक है, और टाइपिंग डेट की अगर मैं बात करूं तो बेटा इसमें आपका जैसे एडमिट कार्ड निकलेगा 4 या 5 दिन बाद इसके ही तुरंत आपकी टाइपिंग स्टार्ट ले ली जाएगी। ध्यान रखना, ज़्यादा समय आपको मिलेगा नहीं बेटा, ज़्यादा समय आपको अब दिया नहीं जाने वाला। ध्यान रखना इस बात को, अब ज़्यादा समय आपको मिलेगा नहीं क्योंकि अब आपके पास समय नहीं है और सीआरपीएफ एक्टिव हो चुका है आपकी भर्ती को लेकर। क्योंकि भाई जैसा आपने एक नोटिस देखा होगा, अगर नोटिस की अगर बात की जाए तो नोटिस में ये लिखा था सीआरपीएफ, क्या बेटा, सीआरपीएफ एचसीएम। इनको ज्वाइनिंग भी पता है कब करवानी, मार्च अप्रैल तक, अप्रैल मई जून तक इनके ज्वाइनिंग हो जाएंगे बेटा। ठीक है, ज़्यादा समय नहीं मिलने वाला अब आपको। ठीक है, अब आपको भी ज़्यादा समय नहीं देना चाहिए। ठीक है, और ये डेट मैंने आपको बताई क्योंकि आप कमेंट में पूछ रहे थे कि सर जी ये बताइए कि इनके एडमिट कार्ड कब आएंगे, हमारी टाइपिंग डेट क्या रहने वाली है, क्या एक ही दिन। हाँ ये मैंने पॉइंट छोड़ दिया, क्या सर जी एक ही दिन जो टाइमिंग है क्या सभी बच्चों की एक दिन नहीं, ये 6 से 7 दिन चलेगा बेटा प्रक्रिया आपकी, 6 से 7 दिन प्रक्रिया चलेगी इसकी। कोई जल्दबाजी मत करना और आराम से करना, जो जो लिखा हुआ टाइपिंग में ज़्यादा मिस्टेक करना मत, ज़्यादा अधिकतर जो बच्चा निकलेगा वो टाइपिंग में निकलेगा। ठीक है बेटा, टाइपिंग को अपनी को स्ट्रॉन्ग बनाइए और बेटा हेल्थफुल अपने तैयारी को लेकर एकदम धुआंधार तरीके से मजबूत कर लीजिएगा। और बेटा अब की बार आपको सिलेक्शन लेना है।
बस यही बात आप सबको बतानी थी। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए जय हिंद, जय भारत। जिसने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो बेटा चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और जय हिंद कमेंट में लिख दीजिएगा बेटा।